न्यूजीलैंड वर्क वीज़ा, डेयरी फार्म एंड एग्रीकल्चर जॉब, फ्री अप्लाई। अगर आप भी न्यूजीलैंड में जाकर काम करने के ख्वाहिशमंद हैं और आपकी तालीम अंडर मैट्रिक है और आइल्स नहीं है तो आप आसानी से न्यूजीलैंड का वर्क वीज़ा हासिल कर सकते हैं। मगर कैसे, ये सब आगे वीडियो में आप तमाम दोस्तों को बताने जा रहा हूँ। वीडियो को मुकम्मल देखें। अगर आपको वीडियो मुकम्मल देखेंगे तो आपको मुकम्मल समझ आएगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल वीज़ा ट्रैक। मेरे चैनल पर नया वाले तमाम दोस्तों को खुशामदीद। तो वीडियो को शुरू करते हैं। आज की वीडियो है न्यूजीलैंड का वर्क वीज़ा, डेयरी फार्म एंड एग्रीकल्चर जॉब। इसमें आप जॉब के लिए अप्लाई कैसे करेंगे, जॉब कैसे हासिल करेंगे, ये सारी तफसीर इस वीडियो में मैं आप तमाम दोस्तों के साथ शेयर करने जा रहा हूँ। तो वीडियो को शुरू करते हैं। न्यूजीलैंड में अगर आप विज़िट वीज़ा लेकर भी जाते हैं तो आप वर्क वीज़ा में कन्वर्ट करा सकते हैं। नंबर 2, आप वर्क वीज़ा भी लेकर जा सकते हैं। अब बात करते हैं, अगर आप पाकिस्तान, दुबई, इंडिया, दुनिया भर के किसी भी मुल्क में हैं तो वर्क परमिट ले सकते हैं। जी हाँ, आप ले सकते हैं। अब अगर आप पाकिस्तान में हैं तो किस तरह जॉब या वर्क वीज़ा लेंगे। नंबर 1, आपके पास सीवी और कवर लेटर होना चाहिए और वो भी न्यूजीलैंड के पैटर्न के मुताबिक और एटीएस से अप्रूव्ड है। अब आप जॉब तलाश कैसे करेंगे वो मैंने आप तमाम दोस्तों के लिए आसानी के लिए जॉब अप्लाई करने के लिए वीडियो की डिस्क्रिप्शन में कुछ जॉब पोर्टल दे दिए हैं जहां पर आप बिल्कुल फ्री अप्लाई करेंगे। किसी एजेंट, किसी को पैसे देने की कतन कोई ज़रूरत नहीं है। ये सारा काम आप खुद करेंगे। अब बात करते हैं कि इस वक्त जॉब कौन कौन सी मौजूद है। सबसे पहले बात कर लेते हैं डेयरी फार्मिंग की। इस वक्त डेयरी फार्मिंग में जो जॉब्स मौजूद हैं उसमें डेयरी फार्म मैनेजर, असिस्टेंट मैनेजर, ऑफिस मैनेजर, असिस्टेंट ऑफिस मैनेजर, एडमिनिस्ट्रेशन ऑफिस, हार्ड मैनेजर, कैपिटल फार्म वर्कर, डेयरी फार्म असिस्टेंट, सुपरवाइज़र, फार्म वेट, प्रोसेस असिस्टेंट, डेयरी फार्म हार्ड मैनेजर, स्टोर मैन, लोडर ऑपरेटर, फूड लैंड बेवरेज अटेंडेंट वगैरह। अब बात करते हैं एग्रीकल्चर जॉब की। इस वक्त मुंदरजा झैल जॉब्स जो हैं वो मौजूद हैं, जिसमें फार्म वर्कर, ग्रीन हाउस लेबर, फार्म वर्कर, वेजिटेबल वर्कर, फार्म हार्वेस्टर, जनरल फार्म वर्कर, जनरल फार्म वर्कर हार्डवेयर, फार्म वर्कर, फार्म वर्कर्स ग्रीन फार्म वर्कर, वेजिटेबल वर्कर, ड्राइवर, फूड पिकर, एप्पल पिकर वगैरह, जनरल लेबर, स्टोरमैन वगैरह। इतनी बड़ी तादाद में जॉब मौजूद है। तरीके मैंने आप तमाम दोस्तों को बता दिए हैं। अब इससे फ़ायदा आपने किस तरह उठाना है ये आप पर मुनहसर है। हर काम के लिए मेहनत ज़रूरी है। अगर आपने इस पर मेहनत की तो मैं पूरी यकीन के साथ कह सकते हैं कि आप भी बिल्कुल फ्री न्यूजीलैंड में जाकर काम कर सकते हैं। तकरीबन $30 फ़ी घंटे के हिसाब से आपकी वहाँ पे सैलरी है। तो आप खुद अंदाज़ा लगाएं कि आप कितने पैसे महीने के कमा सकते हैं। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आप तमाम दोस्तों की आसानी के लिए जॉब पोर्टल मैंने दे दिया है जहाँ पर आप बिल्कुल फ्री अप्लाई करेंगे। तो ये थी आज की मुख्तसर सी वीडियो। अगर वीडियो अच्छी लगे ज़रूर मेरे चैनल वीज़ा ट्रैक को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब, लाइक और शेयर करें। जल्द नई वीडियो में आप तमाम दोस्तों के साथ मुलाकात होगी। उस वक्त तक इजाज़त दीजिए। दुआ में याद रखें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफ़िज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।